3 ऐसी खतरनाक अलार्म घड़ियां जो आपको सुबह किसी भी हाल में उठाकर ही मानेंगी। नंबर 3, रनिंग क्लॉक। कैसा लगेगा अगर आपके पास कोई अलार्म घड़ी बज रही हो और वो भाग भी रही हो और आप उसके पीछे दौड़ रहे हो, क्योंकि ये है ही इतनी मजेदार क्लॉक। नंबर 2, बेड वाइब्रेशन अलार्म। ये घड़ी बेड के साथ असेंबल होती है और ये अलार्म घड़ी जैसे ही बजनी स्टार्ट होती है तो ये साथ में बेड को भी काफी तेज से हिलाने लगती है, जैसे कि कोई भूकंप आ गया हो। नंबर पर जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दो प्लीज। नंबर 1, बेड इंजेक्टर अलार्म। ये सबसे खतरनाक अलार्म होता है, क्योंकि ये अलार्म जैसे ही बजेगा अगर उसके 3 मिनट तक आप नहीं उठे तो आपका बेड आपको उठाकर फेंक देगा।